हेलो एवरीवन। आज हम डिशवॉशर की डेमो करेंगे। जो अभी मॉडल आया है W712। ये इसका फ्रंट साइड है जिसके ऊपर हमने वुडन का 1.25 इंची का बोर्ड लगा के रखा हुआ है जो किचन के साथ मैच कर जाए। बिल्टन डिशवॉशर है ये। इसके साथ ये मेन पावर सॉकेट, इसके ऊपर आप मल्टी प्लग लगा सकते हैं जो इंडिया में आता है जैसे भी है। ये आपका आ गया इनलेट पाइप जिसके ऊपर नॉर्मली आप कोई भी मल्कि 1.25 इंची का पाइप के साथ अटैचमेंट करवा सकते हो। परमानेंट सप्लाई चाहिए इसको। ये आएगी इसकी आउटलेट पाइप। आउटलेट पाइप का सिस्टम क्या है इसके अंदर कि ये ऐसे ही ऊपर से घूम के नीचे को आएगी और इसको यहाँ से निकालना नहीं है, बस यहीं से आपको निकाल के और ड्रेनेज पाइप के अंदर डाल देना है। क्योंकि इसको गिराने से क्या होगा कि इसके अंदर स्टोरेज नहीं होगी पानी की, और साथ में ही जब पानी डिश वॉशर लेना शुरू कर देगा तो बाहर वैसे ही बाहर निकालने लग जाएगा। तो इसको ऐसे ही ऊपर से राउंड करके रख सकते हैं। जैसे आपकी आउटलेट जैसे दूर है तो यहाँ पे एक एक्सटेंशन लगा के पाइप का बाहर लेके जा सकते हो। इसकी मेजरमेंट भी हम आपको लास्ट में बताएंगे कि क्या कितना इसका साइज है और क्या इसकी सिस्टम है। ये आता है इसका अंदर से। ये पोर्शन आ गया इसका डिटर्जेंट का, डिशवॉशर डिटर्जेंट, और ये आएगा रिंजेट शाइनिंग के लिए, जो आपकी महंगी क्रोकरी वगैरह जो आती है उसके लिए। अब इसके देते हैं 2 चरण आते हैं इसके अंदर। एक तो आ गया ये फ्रंट साइड, इसके साथ में क्या क्या है। ये आ गया फोक के लिए स्टैंडिंग। ये कप है, इसका भी आपको बताऊंगा कि क्या है इसके अंदर, क्या यूज़ होता है। ये अटैचमेंट हम अलग कर देते हैं। ये चीज़ें आ गई अलग से। तो ये आ गया इसका कंपेलर जो वॉशिंग के टाइम पंप करता है जब पानी, तो स्प्रे कर रहा है। ये आ गया इसका साल्ट चैम्बर। ये आ गई इसका फ़िल्टर ड्रेनेज का जिसके ऊपर डस्टिंग वगैरह आ जाएगी और ये अलग अलग पोर्शन हो जाते हैं। ये चीज़ ये इसका अंदर का पोर्शन है। लगाना सिंपल ही है, लॉक सिस्टम है। अब आ जाते हैं फर्स्ट फ्लोर, ये वाली चीज़ पे। इसके ऊपर भी ये एसेसरी दी गई इसके साथ वाली। ये डेमो किट है फिनिश की। इसमें टैबलेट्स होती हैं। ओ ये एक है जिसके ऊपर ट्रे वगैरह चम्मच वगैरह कम क्वांटिटी के हैं तो आप रख सकते हो, नाइफ वगैरह के लिए। ये आ गया इसका स्टैंड। ये रिमूवल है, ये रिमूवल नहीं है। जब भी इसको लगाना है तो एकदम साथ में टच करके लगा देना, क्योंकि इसके नीचे भी एक कंपाइलर है जो पानी की स्प्रे के हिसाब से घूमेगा। इसमें 2 चरण आ जाते हैं। ये तो फिक्स है, ये मूवेबल है। इसमें क्या होता है कि ये ज़्यादा प्लेटें वगैरह हैं तो इसको आप ओपन कर सकते हो और प्लेटों की क्वांटिटी वगैरह हैंग कर सकते हो। नहीं तो इसको आप मूव करके जैसे भी आप फोल्ड कर लो। जो डार्क ग्रे है सभी फोल्ड होते हैं, जो लाइट ग्रे के हैं ये परमानेंट फिक्स है। बड़ी प्लेटें, छोटी प्लेटें, कोई यूटेंसिल्स है जैसे पतीला वगैरह हो गया, प्रेशर कुकर वगैरह हो गया, वो चीज़ें रखने के लिए। रखने के बाद इसको आप ऐसे ही लगा सकते हो। और ये आ जाता है जैसे इसके अंदर भी डार्क ग्रे की ये दी गई हैं क्वांटिटी के कप वगैरह, छोटी प्लेटें होगी, ट्रे होगी, कुछ भी रखने के लिए। नहीं तो इसको आप फोल्ड कीजिए, यहाँ पे कप वगैरह रखें, कुछ भी रखें, ग्लास वगैरह, क्रोकरी जो भी है। एक आधा नाइफ वगैरह है या चम्मच है उसको इधर हैंग कर सकते हो आप। ये पोर्शन 2 दिए गए हैं। नहीं तो ज़्यादा क्वांटिटी है, आपकी स्पेस आपके पास बहुत ज़्यादा है, बर्तन कम है, तो आपको ये स्टैंड दिया गया है। तो आप इसको यहाँ पे रख के आप वॉश कर सकते हो। सिंपल।
खुल जाता है। कोई भी चीज़ है अंदर छोटी मोटी जो इसके अंदर ना आ जाए फिल्टर के। ये ट्रे आ जाती है, इसके ऊपर ट्रे वगैरह और चम्मच वगैरह कुछ भी ऐसा रखना हो तो उसके लिए। कोई है मतलब कि नाइफ़ वगैरह हैं बड़े हैं तो उसके लिए। साल्ट में तो वो पोर्शन हो गया आपका चैम्बर। ये हो गया रिंजेड के लिए। यहाँ पे रिंजेड आपका इंटरनल हो जाएगा और इसकी डिस्प्ले पे फंक्शनिंग बताऊंगा, वहाँ पे आप मेंशन हो जाएगा जब ये ख़त्म होगा। साल्ट का भी सेम डिस्प्ले पे इंडिकेशन होगी। इसमें क्या है कि ये एक इसके अंदर ना लिखा हुआ है 15 और 25। 15 का है रेगुलर वॉशिंग, 25 का है प्री वॉश के अंदर आ जाता है कि ये आपका बर्तन में कुछ लगा हुआ है नीचे वगैरह तो उसके लिए। छोड़ दे। अब आएगा ये प्लग। इसके ऊपर हमने इंडियन मल्टी प्लग लगा रखा है। खोलिए ना। ये हो गया इसका प्रोग्राम शुरू। इसमें क्या है कि पहले आपने ओपन करना है इसको। इसमें प्रोग्रामिंग है P1 पे इनर क्लीनिंग, जैसे आप सर्विस वगैरह करवाते हैं जहाँ केमिकल वगैरह डाल के जो भी वॉशिंग होती है इसकी, उसका प्रोग्रामिंग है। P1 पे इको आ जाता है 50 डिग्री टेम्परेचर पे। ऑटो पे आ जाएंगे सारे मिक्स और नॉर्मल क्रॉकरी जो 40 से 65 टेम्परेचर तक का एक्सेप्टेबल हो टेम्परेचर। मिक्स वॉश आ जाता है P3 पे। ये प्रोग्रामिंग है सारी। ग्लास केयर आ जाता है P6 पे, जो महंगी क्रॉकरी वगैरह आ जाती है हमारी, चीनी बर्तन वगैरह हो गए या कुछ भी। मिनी आ जाता है नॉर्मल 30 मिनट का टाइमर है इसके अंदर। और नॉर्मल रेगुलर बर्तन वगैरह जिसके ऊपर ज़्यादा स्केलिंग नहीं है या कुछ नहीं है उसके लिए प्री वॉश आ जाता है। जो बर्तन आपने धोने से पहले उसके ऊपर स्केलिंग उतारवानी है, जो नीचे लग चुकी है, जैसे जला हुआ खाना वगैरह हो गया, दाल वगैरह नीचे लग जाती है उसके लिए। तो इसमें ज़्यादातर हमारे हैवी बर्तन ही आएंगे ज़्यादातर। ये आता है शॉर्ट फॉर्म F1 F2 F3 F4। ट्रे वॉश, स्टीम शाइन, एक्सप्रेस और हाफ लोड। इसकी फंक्शनिंग ऐसे है, जैसे ये प्रोग्राम चल रहा है 1 नंबर है हमारा इको 50। इसका टाइम है 5 घंटे 58 मिनट, मतलब कि 6 घंटे का टाइमर है इसके अंदर। तो आप पहले ऑफ़ करेंगे इसको, सारे को प्रेस करके रखना 3 सेकंड तक के ये बोलेगा और ये ऑफ़ हो जाएगा। अब हो गया ऑन। ठीक है जी। पुराना वॉच था, टाइमर ख़त्म हो गया सारा कुछ, क्योंकि कंपनी द्वारा जो भी टाइमिंग वगैरह थी वो हो गई। अब इसका टाइम आ रहा है जो भी है 3 घंटे 47 मिनट। तो हम क्या करेंगे जहाँ पे लिखा है P कैंसिल 3 सेकंड, P को प्रेस करेंगे, P2 आएगा 2 घंटे 53 मिनट, बल्कि ऑटो। ये टाइमर जो आ रहा है जो बल्कि 2 घंटे 53 मिनट है, इसके अंदर की ये क्या करेगा कि वॉश भी करेगा और कहते हैं वॉश करने के बाद उसको कहते हैं सॉरी, जैसे ये प्रोग्राम चल रहा है 2 घंटे 53 मिनट का, इसमें क्या होगा कि ये पूरा वॉशिंग करेगा, उसको वॉश करने के बाद उसको रिंस करेगा, जो भी उसके ऊपर सर्फ वगैरह रह गई, डिटर्जेंट रहेगा, उसको वॉश करेगा, उसके बाद लास्ट में आके स्टीम करेगा। तो ये बल्कि सुखा के रख देगा पूरा। ये प्रोग्रामिंग 2 घंटे 53 मिनट में होगी। अब इसमें क्या आएगी, P दोबारा प्रेस करेंगे, P3 आ गया। P3 का मतलब है मिक्स वॉश 3 घंटे 53 मिनट। ऐसे ही प्रोग्रामिंग आगे आगे बढ़ती रहेगी। P6 आ गया ग्लास केयर। 2 घंटे में आपकी महंगी क्रॉकरी वगैरह जो ग्लास केयर है, नॉर्मल क्रॉकरी जो सॉफ्ट ग्लास होते हैं, तो उनके लिए 2 घंटे 53 मिनट। इसमें टेम्परेचर होता है कि 40 डिग्री टेम्परेचर। आप बड़े टाइप प्रोग्राम पे लगाओगे, आपके ग्लास जो है डैमेज हो सकते हैं, टेम्परेचर एक्सेप्टेबल नहीं कर पाएगा वो। P7 पे आ जाएगा मिनी वॉश के में क्या होगा 30 मिनट का प्रोग्राम है। आधे घंटे में ये वॉश भी करेगा, रिंस भी करेगा और शाइन भी करेगा। ये नॉर्मल बर्तन है जिसमें कोई ज़्यादा डस्टिंग वगैरह नहीं है, कुछ नहीं है, नॉर्मल है, रूटीन वाले हैं। उसके बाद आएगा P8 प्री वॉश, 15 मिनट का टाइम है। ये वही चीज़ें हैं जो 15 मिनट में ये वॉश करेगा ओनली। उसके अंदर जो आपने यहाँ पे डिटर्जेंट वगैरह डाल देना है, ठीक है। वॉशिंग के टाइम भी यहाँ पे डालना है और रिंस जो प्री वॉश कर रहे हो उसके टाइम भी यहाँ पे लगा देना और इसको बंद कर देना। बंद करने के बाद इसको P8 का प्रोग्राम लगाया और इसको बंद कर देना। ये अपने आप स्टार्ट हो जाएगा। ये स्टार्ट होना शुरू हो गया। जब ये क्या करेगा
30 सेकंड के लिए पंप चलाएगा पहले। जैसे आपने कोई पुराना प्रोग्राम चला के रखा हुआ है तो उसको ये पहले वॉश करेगा, पानी वगैरह जो रुका हुआ है उसको निकाल देगा। उसके बाद फिर वर्किंग शुरू हो जाएगा, ये पानी लेना शुरू कर देगी। पानी लेने शुरू होने के बाद आपका प्रोसेस पूरा शुरू हो जाएगा। डिटर्जेंट आपने पहले ही डाल देना यहाँ पे, तो आपका प्रोसेस शुरू हो जाएगा। जब मर्जी आप वर्किंग पे खोल नहीं सकते, खोलोगे तो अंदर जो कंपेलर चल रहा है उसका पानी सारा बाहर आएगा और आपके मुंह पे भी आ सकता है। तो आप सेफली थोड़ा दूर ही रहें। जहाँ तो पहले प्रोग्राम को ऑफ़ करें तो उसके बाद डोर ओपन करें। चलते प्रोग्राम पे डोर कभी भी ओपन नहीं करना आपने। दूसरी बात, आप इसको प्रोग्राम को वॉश करना चाहते हो तो आप पी को प्रेस करें 3 सेकंड, ये हो गया प्रोग्राम वॉश। अब 1 मिनट है, 1 मिनट के लिए पंप चलेगा। तो आप पंप चलने के बाद इसको सभी को बंद कर देना। अब आएगा F1, F2, F3, F4। इसमें क्या है कि ये वाले ऑप्शन है, एक ऑप्शन पे दो प्रोग्रामिंग है। देखा, F1 किया तो इसके सामने लाइट ब्लिंक हो गई। इसको दोबारा प्रेस करूँगा तो F2 आ जाएगा और इसको दोबारा प्रेस करूँगा तो ऑफ हो जाएगा। और यहाँ पे आना पड़ेगा फिर दोबारा मेरे को F3 में, फिर F4 में। 3 घंटे 6 मिनट का ये टाइम है घंटों के हिसाब से। मिनट यहाँ पे आएंगे, घंटे आगे आ रहे हैं। तो हाफ लोड, एक्सप्रेस, स्टीम शाइन और ट्रे वॉशिंग हमने क्या किया था, ये दोनों प्रोग्राम इकट्ठे चलाने हो तो 4 घंटे 30 मिनट का। स्टीम शाइन और ट्रे वॉश दोनों इकट्ठे चलाने, ठीक है। नहीं तो इसको दोबारा प्रेस करोगे तो प्रोग्राम दोनों वॉश हो जाएंगे। उसके बाद क्या है, अब आ जाते हैं ये वाली चीज़ें जो इसके साथ में दी गई हैं। ये है नॉर्मल साल्ट डालने के लिए, जो जहाँ पे ऑल साल्ट चैम्बर है उसके बीच में रख के और साल्ट इसके अंदर स्टोर कर सकते हो आप। ये आ गया उसके लिए। और ये दी गई है आपको डेमो किट। ये है टैबलेट्स फिनिश की। इसमें एक आएगा रिंजेट, ये टैबलेट्स होंगी, ठीक है जी। और नॉर्मल दोनों चीज़ें होंगी ज़्यादातर इसके अंदर जो होगा, जो फिनिश का। और डिटर्जेंट की टैबलेट होगी। जो इंडियन मार्केट में है वो होगा, साल्ट अलग से लेना पड़ेगा, डिटर्जेंट अलग से और रिंजेट अलग से। रिंजेट आएगा आपका यहाँ पे, साल्ट रूटीन में आएगा। और जो कहते हैं रिंजेट है वो तो परमानेंट क्वांटिटी आ जाएगी, एक बार डालना पड़ेगा सारा। और साल्ट भी एक बार डालना पड़ेगा। इसमें क्या होगा, साल्ट क्या करता है कि हार्डनेस को, पानी की हार्डनेस को ख़त्म करके आपकी बर्तन की क्वालिटी को बढ़ाता है, बल्कि वॉशिंग की। तो रिंजेट हो गया शाइनिंग के लिए, साल्ट हो गया पानी की हार्डनेस को ख़त्म करने के लिए। इसमें क्या आएगी, ये वाले सिंबल आते हैं इसके अंदर। ये ऊपर आ गया साल्ट का और नीचे आ गया रिंजेट का। ये सिंबल जब आने बंद हो जाएंगे तो इसके अंदर क्वांटिटी है। जब ये सिंबल शो करेंगे तो आपको ये साल्ट और रिंजेट ख़त्म हो चुका है। तो आपने इसके अंदर दोबारा फिल करना है। ये चीज़ें आती हैं। और एक फ्रंट पे ये सारी साथ में दी गई हैं कि कहाँ पे लगाना है। ये नीचे वाले पोर्शन पे लगता है, यहाँ पे जो नॉर्मली हीटिंग के लिए बचाने के लिए, जहाँ कुछ भी है उसके नीचे स्टोर हो जाता है ये।